क्या डूंट रहे हो मेरे अंदर मेरे जहन में सिर्फ और सिर्फ मंजिल का सुखा मिलेगा और मेरे बेटे इश्क करना है तो सच्चा कर या तो महबत मिलेगी या मुकाम मिलेगा कि तुम क्या जानो कि मां क्या होती है मां हमारी जमी और आसमा होती है मैं तब तक कोशिश खुरूँगा जब तक मैं जीतना जाओ जो लोग पानी से नहाते हैं वो सिर्फ कपड़े बदलते हैं जो पसीने से नहाते हैं वो तकदीर बदलते हैं और जो खुन से नहाते हैं वो इतिहास बदलते हैं वैसे पढ़ाई में थोड़ा कमजोड था लेकिन लेते के कर ली थी बार मी और यू तो सपने देखे थे बहुत लेकिन दिल पे छाई आर मी जै भारत कि चार सो में चार पकड़कर वो जाने जाते हैं अपने काम से यार थोड़ी मेनत और कले तुभी फोल हीरा डूटती है कोईले की खान से जैहिं जै भारत और मेरी तरफ उंगली करके अपना हाथ मजलवा लेना मेरे तरफ उंगली करके अपना हाथ मजल वा लेना ये वैबी सूरद से भी गरम है और मेरी मंजिल से मुझे तूं क्या रोकेगा मेरे दुस्मन मेरे तो सफर ही बेसरम है जानता हूँ मेरी मंजिल की उडान मेरे पंखों से बड़ी है लेकिन ये वक्त मुझे काहरा क्रता की बटे गवरा मत वो मंजिल भी कुछ खास है जो तरह सामने खड़ी है रोज रोज स्टेटस बदलने से जिन्दगी नहीं बदलती जिन्दगी बदलने के लिए अपना भी एक स्टेटस होना जरूरी होता है हारवी एक एम बनाओ और बस उसकी तरफ बढ़ते जाओ रोज महनत करना सब हो गई है दोस्त खुदा ने कहा पुरी दुनिया की दोलत तरह कदमों में रख दूँगा पर तुझे रहना पड़ेगा अपनी मां से दूर कहीं मैंने कहा ए मेरे मालिक चाहे और कंगाल करते पर तेरा ये फैसला मुझे मंजूर नहीं तुमरते हो सनन बेवफा के लिए तो गजब जमी नसीब नहीं होगी दफन के लिए अरे मरना ही है तो मर वदन के लिए लड़किया भी अपना डुपटा उतार देंगी अरे गिराना चाहते हो तो गिरा लो लेकिन याद रखना बहुत मुझे गिराना क्योंकि मैंने ठोकरों से चलना सीखा है एक सल्यूट उन लड़कों के लिए जो किसी लड़की के पीछे नहीं दोड़ते बलकि देश के लिए गराउंड में दोड़ते हैं अगर मनजिल सामने दिख रही हो तो हम रास्तों को पेचीदा कर देते हैं जरूरत है तेरी तु साथ दे दे अगर तो मौझ में हो जाओंगा क्या कहा फोजी चाहिए फिक्र मत कर पखली जल्द ही फोज में हो जाओंगा कि जब मैंने सोचा ही बड़ा है तो जुकों क्यूं मन्जिल को पाना ही है तो रुकों क्यूं और बाते करना काम है दुनिया का करने दो रुकोंगे तो भी कहेगी रुके क्यूं छोटी सी उम्र में चर्चे बहुत हैं जलने वाले राख और चाहने वाले लाख हैं मैंने कहाँ वक्त आने पर सबको जबाब दे के जाऊंगा तुम्हारा टाइम आएगा मेरा मैं खुद लाओंगा अब तुम दोडते हो तो तुम्हारे दिमाग में दो सिग्णल आते हैं एक बोलता है कि रुख जा और एक बोलता है कि खतम कर ना है इस रुक्ता वाले सिगनल को वही रोक देना उसको दूसरे वाले सिगनल पर हावी मत होने देना अब पानी से नहीं पसीने से नहंगा और अपना रोल बदल दूँगा और बाप्पु कुछ दिन की देरी है सारा माहौल बदल दूगा जैहिंद जैवारा दो लाइस लड़कियों के लिए जो इंडियन आर्मी जोईन करना चाहती है रहती दी जो घर के अंतर आज घर छोट मिदान में मेहनत लगाती है साव होंगी शहीद वतन के लिए वो भी इंडियन आर्मी की वर्दी चाहती है कभी अगर कोई आपको पागल कहे और आप पर हसे ना तो बुरा मत मानना क्योंकि यह इतिहास गवाए जब भी यह जग किसी पर हसा है ना उसने इतिहास रचाहती है मेरे हालातों पर मत हस मेरे दोस्त जितनी बार तुने कोशिस भी नहीं की होगी उससे कई ज्यादा बार मैं हार कर खड़ा हो चुका हूँ जिस अंसान को यह लगता है कि उसके सपने बैठे बैठे पूरे हो जाएंगे वो कल भी वही बैठा था वो आज भी वही बैठा है और वो कल भी वही बैठा रहेगा मैं जिन्दगी को अपना मैदान और मुसीबतों को अपना कोच रखता हूँ जब एक 18-19 साल के लड़का सुभा चार वजे उटकर रेस्ट्रैक में खड़ा होता है तब उसका एक है एक लक्ष और एक सपना होता है सिर्फ और सिर्फ आर्मी आर्मी की बर्दी पहनना कि सुभ़े चार वजे उटूटकर गाउं के लड़के तयारी करते हैं फोजगी वरना उनके घर में भी रोटी है चाहे तो जिन्दगी काटेंगे मोजगी सारी दुनिया कुछ भी बोले, मैंने काम किया मन मोजी का, इसकी आउट धोका खाया, फिर फैन हो गया फोजी का, फिर फैन हो गया फोजी का मत घबरा मेरी मा, आज जो तेरे लाल पर हस रहे है, वो एक दिन अगर सलाम न टोक दे, तो मैं भी तेरे लाल नहीं कुछ लड़कियां बोलती हैं उन्हें आर्मी के लड़के पसंद नहीं मैंने भी बोल दिया सेरों के साथ सेरनी अच्छी लगती हैं बंदरियां और बकरियां नहीं चल निकल